हेलो फ्रेंड, आप सभी का मैं नमस्कार भाइयों। मेरा नाम विजय वीर और आप देख रहे हैं हमारा चैनल ओल्ड इज गोल्ड आयुर्वेद। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं खांसी जुकाम सर्दी। जी हाँ दोस्तों, ये सर्दी का मौसम आ रहा है, ठंडा ठंडा। दोस्तों ये बड़े बच्चों पे, बड़े बूढ़ों पे, बुजुर्गों पे ये बीमारी आती जाएगी दोस्तों, खांसी जुकाम सर्दी। दोस्तों इसे आप घरेलू इलाज है, आपको कहीं भी पंचसारी की दुकान पे, परचूनी की दुकान पे यह आपको 4 आइटम मिल जाएगा दोस्तों, जिसे मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, इसका नाम है लौंग, दूसरे का नाम है सौंठ, तीसरे का नाम है काली मिर्च, चौथे का नाम है छोटी पीपल। दोस्तों इन चारों दवाइयों को आपने तो एक कहावत तो सुनी होगी दोस्तों, जो बड़े बुजुर्ग कहते हैं, लौंग सौंठ काली मिर्च पीपल, इन्हें खा के जी पर। दोस्तों ये प्योर आयुर्वेदिक है, इससे कोई साइड इफेक्ट कुछ नहीं है दोस्तों। आप बच्चे भी, बड़े लोग, बड़े बुजुर्ग सब पी सकते दोस्तों, इससे कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। दोस्तों आपको चारों को लेकर आनी 50-50 ग्राम। दोस्तों चारों को अच्छी तरह से खलन कपड़जन करके अच्छी तरह से मिक्स पाउडर करके दोस्तों 1 चम्मच अपनी काढ़ा बना के पीना है। दोस्तों आपको खांसी जुकाम जो जड़ से खत्म कर देगा दोस्तों। ये आपके पल भर में 2 मिनट के लिए, आप 2 मिनट दोस्तों, आपको खांसी जुकाम हो रहा है दोस्तों, इसे काढ़ा बना के पिए तो 2 मिनट में आपको राहत मिल जाएगी। दोस्तों आपका भाई विजय ऐसी सारी वीडियो लेकर आता दोस्तों, जो जड़ी बूटी से आयुर्वेदिक से जुड़ी हुई हो। हर चीज़ की मर्जी की दवाई दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगी। घुटनों का दर्द, नेक पैर, सपन दोस्तों इस सारी चीज़ों के दोस्तों। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।